हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो आज सुबह उठते ही सबसे पहले मेघू आया बालकनी में और उसने हमारे सारे प्लांट्स को पानी दिया बिना डायपर चेंज किए हुए। उसको प्लांट्स को पानी देना बहुत पसंद है। ये देखो, इतना पानी दे दिया कि कुछ गमलों से हमारी मिट्टी बाहर आ गई है। फिर छुट्टी का दिन था तो हमने सोचा क्यों ना सर्दी के कपड़े बाहर निकाल दिए जाएं और गर्मी के अंदर। तो परफेक्ट आलसी बहू की तरह मैंने इंस्टा हेल्प मंगवाई और अपना काम उनसे करवाया। हाँ, काम चोरी का मिसाल दी जानी चाहिए वैसे मेरी। ये मेरे को फिर खेलने लगा और हम लोगों ने बहुत कपड़े फोल्ड किए।